एक जमीन जो हजारों साल से सोई थी अचानक जागी और दुनिया हिल गई। इथियोपिया का हेली गुब्बी ज्वालामुखी 12,000 साल बाद पहली बार फटा। राख आसमान में छा गई, हवा जहरीली हो गई और पूरे गांव अंधेरी राख में दफन होने लगे। लेकिन रुकिए, ये सिर्फ राख नहीं है, ये एक ऐसा खतरा है जो हवा के साथ हमारे शहरों तक पहुंच सकता है। एयरलाइनें बंद हुई, सैटेलाइट ने सल्फर गैस का जहरीला बादल ट्रैक किया और कई देशों में अलर्ट जारी हुए। पर सबसे बड़ी लड़ाई वो लोग लड़ रहे हैं जो राख में सांस लेने की कोशिश कर रहे हैं, जो अपने घर, अपने जानवर, अपनी जिंदगी बचाने में लगे हैं। ये सिर्फ एक प्राकृतिक घटना नहीं, ये धरती की चेतावनी है। सुनो, ये आवाज यूं ही नहीं उठी, ये बताती है कि धरती बदल रही है और हमें भी बदलना होगा।